बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका फैमिली फिजिशियन डॉक्टर मोहम्मद आसिफ यूनस। चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ अपीयर होने वाले बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें। सर्दियों की आमद के साथ ही नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और इस तरह की कंप्लेंट्स शुरू हो जाती हैं। ऐसे पेशेंट्स आना शुरू हो जाते हैं। इसमें बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। वायरसेस की वजह से भी ये हो सकता है। इसके अलावा मुख्तलिफ़ किस्म की एलर्जीज़ की वजह से, कोल्ड की वजह से भी नज़ला ज़ुकाम हो सकता है। मुख्तलिफ़ किस्म की रेमेडीज़ इसमें इस्तेमाल की जाती हैं। मुख्तलिफ़ किस्म के कहवे, मुख्तलिफ़ किस्म की और जो हैं गरमाइश वाली चीज़ें दी जाती हैं। इसी सिलसिले में आज मैं एक बहुत ही ज़बरदस्त कहवा है जो कि नज़ला ज़ुकाम के लिए एक सूदिंग इफ़ेक्ट और बहुत तेज़ी से रिलीफ़ देने वाला ये एक मरकब है। ये आप इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह चंद दिन में ही बल्कि पहली खुराक से ही आपको खातर खा फ़ायदा होता है। इसका बनाने का तरीक़ाकार कुछ यूँ है कि 1 कप पानी आप किसी पैन में, किसी बर्तन में ले लें, उसको चूल्हे के ऊपर रख दें, हल्की आंच पे पहले उसको यानी गर्म करें और उसमें आपने चंद चीज़ें डालनी हैं, जिसमें एक बड़ी इलायची 1 दाना, जो बड़ी इलायची गरम मसाले में डलती है। नंबर 2 पे दारचीनी, उसका एक टुकड़ा तकरीबन 1 से 1.5 इंच का दरमियानी साइज़ का, यानी कि एक टुकड़ा, वो उसमें आपने डालना है। और नंबर 3 पे अदरक तकरीबन 1 सेंटीमीटर, यानी ये तकरीबन ½ इंच के बराबर तकरीबन बन जाता है। तो ये आप काट के थोड़ा सा उसको फर्दर पीसेस करके ये भी उसमें डाल दें और इन चीज़ों को बॉयल करना शुरू कर दें। इसको इतना बॉयल करें कि ये 1 कप से तकरीबन पौना कप या आधे कप के बराबर ये रह जाए। तो इसको चूल्हे से उतार के इसको कप के अंदर छलनी से आप निथार लें। इसमें 1 चम्मच शहद का आपने शामिल करना है। छोटा जो चाय वाला चम्मच होता है वो काफ़ी है। इसको मिक्स करके ये आपका कहवा तैयार है। बेहतरीन रेमेडी है। सुबह शाम ये इस्तेमाल करें और साथ में ठंडे पानी से और तुर्श चीज़ों से परहेज़ करें तो इंशाल्लाह 1-2 खुराकों से ही नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और गले का जो इब्तदाई ये अलामात होती हैं, ये फ़ौरी तौर पर इनको रिलीफ़ मिल जाता है। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ अपीयर होने वाले बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।